हाय दोस्तों, में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के रिजल्ट के बारे में स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। हम आरआरबी जम्मू की ऑफिशियल वेबसाइट पर है। आरआरबी जम्मू के साथ ही आरआरबी चंडीगढ़ और रांची का रिजल्ट इनसे पहले जारी कर दिया गया। अब तक टोटल 7 आरआरबी ने अपना टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया। धीरे धीरे सभी आरआरबी अपना टाइपिंग टेस्ट अपनी ऑफिशियल साइट पर अपडेट करते रहेगी। टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट को अपने लॉगिन के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ दोनों की जो आवश्यकता है। साथ इस वीडियो में आरआरबी जम्मू की टोटल वैकेंसी कितनी है और कट ऑफ पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कितनी इंक्रीज होगी या घटेगी, सबको हम बारी बारी से समझेंगे। साथ में ही आरआरबी चंडीगढ़ की कट ऑफ कितनी इंक्रीज हो सकती है। टाइपिंग रिजल्ट स्टेटस पहले आने से नॉन टाइपिंग पोस्ट पर क्या प्रभाव पड़ेगा नहीं पड़ेगा, इसको हम बारी बारी से समझेंगे। चलो वीडियो पर चलते हैं। वीडियो चलने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड आपका मन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट करना। चलो वीडियो पर चलते हैं। आरआरबी जम्मू में टोटल वैकेंसी 898 वैकेंसी, जिसमें से स्टेशन मास्टर और सीनियर अप्रेंटिस की वैकेंसी 324 वैकेंसी है। शेष वैकेंसी लेवल 5, लेवल 2, लेवल 3 की है। में नॉन टाइपिंग टोटल वैकेंसी 237 वैकेंसी है। शेष बाकी लेवल 2 और लेवल 3 की टाइपिंग नॉन टाइपिंग वैकेंसी। जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की वैकेंसी 106 और सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की 95 वैकेंसी है। आरआरबी जम्मू की लेवल 5 की CBT2 कट ऑफ मार्क हमने ऑफिशियल खोल रखा की कट ऑफ 74, SC की 63, ST की 56.33, OBC 71, EWS 67.33 गई थी। 8 SC में +7, ST में +6 और OBC लगभग 76 के समथिंग कट ऑफ जाएगी। EWS +6 नंबर लेके चलना। अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो आप फाइनल सिलेक्शन के लिए श्योर है, आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। अब चलते हैं लेवल 2 की ऑफिशियल वेबसाइट। आरआरबी जम्मू में लेवल 2 की वैकेंसी बहुत कम वैकेंसी, इस कारण थोड़ी कट ऑफ हाई जा सकती है। UR के लिए कट ऑफ गई थी 76.30, SC के लिए 62.52, ST 56.47, OBC 71.59, EWS 66.89। UR कैटेगरी सेफ रो मार्क्स 82+ मान के चलो और ST कैटेगरी के लिए 67 रो मार्क सेफ है। ST कैटेगरी के लिए 63 नंबर काफ़ी है टाइपिंग टेस्ट फाइनल कट ऑफ के लिए। EWS अगर आप OBC कैटेगरी तो आपके 77 नंबर से मार्क माने जाएंगे और EWS के लिए कट ऑफ मार्क टाइपिंग टेस्ट फाइनल कट ऑफ के लिए लगभग 6+ नंबर मार्क आपके लेकर चलना। अगर आप कितने रो मार्क है तो आप सेफ है। चंडीगढ़ की सभी कैटेगरी में कट ऑफ मार्क का इंक्रीज लगभग 8 के समथिंग होगा। अब अगर आप कितने रो मार्क आ रहे हैं तो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल में आपका नंबर फाइनल ज्वाइनिंग हो जाएगी। अगर आपको मेडिकल फिट पाए गए तो नॉन टाइपिंग कट ऑफ थोड़ी टाइपिंग टेस्ट से 1 या 2 नंबर थोड़ी कम रहेगी, क्योंकि वहाँ पर वैकेंसी काफ़ी अच्छी वैकेंसी है इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कुछ डाउट हो तो कमेंट करना। आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बस वीडियो में इतना ही।